गाइस फाइनली हम बताएंगे आपको खतरनाक घटना का मजा आएगा। हमारे बच्चे आते तो बात हो रहा है, हम बताएंगे आज आपको सुनने को इस मस्ती के सब आपको बताएंगे आगे थोड़ा। ये देखो यहाँ से हम जा रहे हैं फिलहाल विंडो से ऊपर थोड़ा ही और हम आगे क्या सीन है। अबे साले माहौल रह गया और आगे शादी पार्टी आगे दूसरा हाईवे पे हम चढ़ने वाले हैं। ये रास्ते चल रहे हैं जो आपको मैंने पहले बताया था। बादशाह आ रहे हैं, जय हो। दो आगे खेती जाते हुए रहड़ बैठी रहड़ रांगड़ शानदार है ना कितने आगे तक कैमरा वाला नहीं कर सकते। तो यहाँ से हम वापस गाइस थोड़ा दावड़ा हाथ लेंगे और थोड़ा आगे जाते वापस जिमना हाथ मालिक मिल जाएगा। अबे साले सॉरी गाइस, थोड़ा मैं दबा हो गया था। बात में आप सीरियस ना लें, वो वीडियो चालू था और मैं ऐसे ठीक है समझ गया।